साथियों, आज दीदी सोची क्यों ना नष्ट हो रही फसल को बचाया जाए, क्योंकि खेत में लहरा रही फसल को पक्षी नुकसान पहुंचा रहे हैं और पक्षियों का साया खेत के ऊपर मंडरा रहा है। अगर खेत में कोई व्यक्ति हो तो पक्षियों का साया खेत के आसपास भी नहीं मंडराता है। इसी बात को ध्यान में रखते हुए दीदी सोची क्यों ना बीजू का बनाया जाए। ये बीजू का इतना रियलिस्टिक दिखना चाहिए जिसे देखकर पक्षियों को लगे कि सच में खेत में कोई व्यक्ति खड़ा है। दीदी बिजूका को बिल्कुल रियल दिखाने के लिए नकली हाथ, पैर और बाल और बिजूका के अंदर रुई भी भरती है। अब बिजूका बनने वाला है, लेकिन उसे देखने से पहले रुक जा बच्चे, ये बच्ची बहुत मेहनत कर रही है। तुझे मेरी कसम, इस बच्ची की वीडियो को अभी लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में जय मां लक्ष्मी लिख दे। अगर तूने ऐसा कर दिया तो मैं खुद तेरे घर आकर तेरे घर को पेशों से भर दूंगी। तो लास्ट में दीदी ने बहुत ही सुंदर बिजूका बना दिया और यह वीडियो हेटल आर्ट्स से ली गई है। जाकर वीडियो को देख लो और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना।